अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद आप सबका आपका अपने चैनल जिसका नाम है रूल्स ब्रेकर्स। और गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जाके सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, कमेंट सेक्शन में जो अपनी रिक्वेस्ट जरूर बताते हैं। सारी फैमिली का बहुत बहुत शुक्रिया प्यार और मोहब्बत के लिए। आज जो वीडियो लेके आए हैं वो है साउंड इफेक्ट चैलेंज। काफ़ी बार रिक्वेस्टें आ चुकी है रिमोरो व्लॉग की, तो हम ये वीडियो देखेंगे कैसी है और फिर करेंगे इसके बारे में बात। अगर आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो कम्युनिटी टैब में मैंने पोस्ट लगाई है मेरी क्वेश्चन आंसर वीडियो के लिए, तो पूछने जाके, जो कि 3-4 दिन रहेगी। उसके बाद क्वेश्चन आंसर वीडियो आएगी। तो हम मिलकर देखते हैं वीडियो, फिर करेंगे इसके बारे में बात। स्टार्ट करते हैं अब। Hi family, welcome to Rishi Morov Vlogs. Rishi Morov, नहीं, Rishi Morov Vlogs. ये का रोड नया कोई आ जाता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि रिमोरव कहाँ है? बिल्कुल। हमेशा की तरह बहुत लेट हैं, तैयार हो रहे हैं। तैयार तो ऐसे हो रहे हैं कि जैसे पता नहीं किसी की शादी में जाना हो, पर कोई बात नहीं, हम वेट वीडियो कर रहे बनानी हैं। होती है क्योंकि मैं उन्होंने। वेट कर रही ये थी क्या तो बात मैंने कर दी? सोचा मैं ही क्यों ना आज का व्लॉग स्टार्ट कर दूं। आप लोग ऑलरेडी इतना वेट कर चुके हैं, अब और क्यों वेट करवाना। Meanwhile. चलो यार जल्दी कर लो। याद है ऋषि, तुझे एक सपना आया था? मेरे सपने मुझे रोज ही आते। कौन सा वाला? अभी जो आया था, अभी जो रिसेंट आया था, ये तो हमारे व्लॉग में कर रहा था। सॉरी यार, उसके लिए नहीं करूंगा, नहीं लूंगा सपने। तुम लोग इतना नहीं, सपने जल्दी- देखो, नहीं, सपने देखना बहुत अच्छा होता है ऋषि। तभी वो पूरे होते हैं। मैं तो कहती हूँ तू रोज ऐसे सपने देख। हो गए। सपने पूरे हो गए हैं। क्या बात कर? शाहरुख खान तेरा है? सपना पूरा। अरे शाहरुख खान नहीं, श ही आ रही है। श। शिवांगी जोशी। शिवांगी जोशी आ रही है। याद है उस दिन आपने सपना देखा था, हम आपको मार के बाहर चले गए थे। तेरी बहन आ रही है ऋषि। तेरी बहन होगी। कहा था ना, मैंने कहा था कि एक न एक दिन, मुझे आज भी वो दिन याद है कि अगर मैं सही सही सपने देखूंगा, अगर सोच ऊंची रखूंगा, तभी ऊंचा पहुंच पाऊंगा, वरना थोड़ा अगर ऐसे सपने देखोगे तो अगली बार पूरे नहीं होंगे। ऐसे तमीज से बोला करो। यहाँ पे बड़े बड़े गेस्ट आते हैं, देसीपन दिखा देते हैं अपना। और तू ऐसे उछल उछल के बिहेव करेगा, वो भाग जाएगी। कंट्रोल करो। कैसे लोगे? कैसे लोगे? एक्साइटमेंट कंट्रोल। कैसे? ओके। कंट्रोल। खुश होना है, इतना हाँ। नहीं कि अगली सांस धीरे सही जाए। धीरे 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 सांस मेंटेन करो। चेस्ट आउट, धीरे धीरे। सुनाई out. नहीं देनी चाहिए सांस। चेस्ट आउट, शोल्डर्स डाउन, बटन फटने वाला है। नोज अप। वेरी गुड। नोज, ये मुझे तो बुद्धू लग रहा है। आईब्रोज अप। लिप्स ओपन। तो गाइस सच्ची में आ रही है वो। सीरियसली वो आ रही है, एंड इनफैक्ट वो आ चुकी है। हम लोग थोड़ा लेट है, तो वो ऑलरेडी अपनी कैमरा वैमरा लेके शुरू हो चुकी क्या बात कर? तो फिर चलो गाइस, चलते हैं, करने तो आइए, थोड़ा टाइम लेने दो। यार ये इसकी हम अपने एक्साइटमेंट। स्टार्ट दिखाए। हम स्टार्ट। लेट जाएंगे। ओहो, लेट कहाँ लेट जाएंगे? यार नहीं लेट। यार ये अपनी एक्साइटमेंट तो खत्म नहीं कर पा रहा ओके है। सॉरी यार, who's this? शिवांगी? Yes. Who's शिवांगी? नहीं नहीं, इतना नहीं यार। नॉर्मल रफाली, मुझे पता है हम दोनों ज्यादा खुश हैं, ओके, बट हमको कंट्रोल दिखाना नहीं है। दिखाना। हाउ अबाउट दिस? हाय शिवांगी, हाउ आर यू? दिस इज बेटर। बेटर? बेटर। ओके। ठीक है। डर के भाग जाएगी। प्यार से। हाँ, थोड़ा प्यार से। हेलो शिवांगी, हाउ आर यू? आई थिंक मतलब तुझे साइड करके आगे बढ़ जाएगी। ये तैयार हो हाय चुके हैं। शिवांगी, हाउ आर यू? ये वही करेंगे, वही करेगा जो करना है। लेट्स गो। Let's go. Let's go. शिवांगी जोशी। लेट्स रॉकेट। वी आर कमिंग। अब बोल दे क्या बोलना नहीं, है। मतलब मैं वही कहना था कि जोश तैयार रखे आप। ठीक है, ठीक है। वेलकम टू ऋषि मोरव व्लॉग्स। और ये जो आज हम करने जा रहे हैं, ये तो मोस्ट रिक्वेस्टेड चैलेंज नहीं है। लेकिन इससे पहले मैं बता देना चाहता हूँ, आपको पता है शिवांगी जी निकलता है। अरे बाबा, मोस्ट रिक्वेस्टेड इंसान आया हमारे पास। और शिवानी- ये इंसान जो फीमेल है। शिवांगी, इससे जस्ट पहले वाले वीडियो में ऐसा था कि इनको कुछ सपना सा है, वो सपना सच हो गया। और ये बोल रहे थे वो लड़की आएगी हमारे पास आएगी। मैंने बोला बिल्कुल आएगी। नहीं आई थी, वो बहुत बड़ी स्टार है। हम भी स्टार है, हमारे स्टार मैच नहीं करते। आप एक स्टार हाँ। हैं, हम भी स्टार हैं। Exactly. और स्टार एक दिन मिलते हैं। तो आपका आना यहाँ लिखा था और हम बहुत खुश हुए आप आए। मैं इनको बोल रहा था आएगी, ये मानने मैं को भी तैयार इसे- है। मैं भी इसे बोल रही थी ये ना। बोल रहे थे वो आ ही नहीं सकती। मैंने बोला क्यों नहीं आ सकती? अच्छी दोस्त है, अच्छी लड़की है, आएगी यार, बुलाएंगे तो आएगी। वही तो बोल रहा था, आई ना। वही तो मैंने भी बोला था हाँ। ना, मुझे तो बोलने दे। हाँ। मैंने भी तो बोला था कि ये आएगी।
ऐसी बातें बोल मत तू, क्यों कोई आके तुझे मार देगा। क्या है यार? ये नहीं हो सकता है भाई। हाँ जी, तो आप मुझे ये बताइए कि आपको ऐसा क्यों लग रहा था कि मैं नहीं आऊंगी? नहीं देखिए, आप आएंगी तभी तो सपने में आई। ये झूठ बोल रहे हैं, एक नंबर के निकम्मे। नहीं, ये लड़की तो चलो अच्छी है, ये फिर भी 2-3 थप्पड़ मार देती है। मेजॉरिटी विंस। तो गाइस, आज हम लोग करने जा रहे हैं एक ऐसा चैलेंज जो कुछ नए तरीके का है। हमने काफी दिमाग लगाया, हमें लगा कि वो बहुत ही फन होने वाला है, क्योंकि हमारे साथ एक स्पेशल गेस्ट शिवांगी जोशी। तो आप एक्सप्लेन करना चाहेंगे या आप एक्सप्लेन कीजिए? यार मैं नहीं करूंगी, ये कर। आप एक्सप्लेन कीजिए। आप सबने देखते हो, आप दिखाओ। नहीं, आज हमारी शिवांगी करे। चलो नहीं आप ही कीजिए। चलो टिप निकाल, इसमें तो है ही नहीं। यार खत्म करो यार। तो आज हम करने जा रहे हैं साउंड इफेक्ट्स चैलेंज। Alright guys, तो ये जो साउंड इफेक्ट चैलेंज है ये बड़ा सिंपल है। इसमें 3 लेवल्स होने वाले हैं, लेकिन आज कुछ डिफरेंट इस तरीके से होने वाला है कि आज बॉयज वर्सेस गर्ल्स होने वाला है। जो हम बहुत टाइम से प्लान कर रहे थे, लेकिन 2 लड़कियां नहीं मिल रही थी हमें। और शिवांगी से अच्छी कौन सी लड़की मिल सकती थी जो मो को पेयर करे अपने साथ। सो दोनों लड़कियां एक तरफ और हम दोनों एक हमें भी तरफ। अभी पता चला ना। बाजी, मैं कमाल की बात है आप। और कमाल की बात आपने देखी, दोनों टीम ब्लैक एंड व्हाइट। ओके, बट यार नॉट फेयर, तेरे पास सुपर नो हीरो। व्हाइट इज ब्लैक इज डार्क। अरे यार बट तेरे पास सुपर हीरो है यार। यस, तुम्हारे पास सुपर वुमन है। आई एम सुपर वुमन। तो मैं चाहता हूँ कि शिवांगी जी पहले इस लेडीज पर। तो गाइस, इसमें 3 लेवल होने वाले हैं। पहले लेवल में यानी कि बॉयज और गर्ल्स को चिट्स मिलेंगी। सिर्फ 2 चिट्स हैं और इसमें सिर्फ एक बंदा ना साउंड इफेक्ट निकालेगा और दूसरे को गेस करना है। ओके। ऐसे गेस करते गए और पॉइंट लेते गए। सो गर्ल्स, आर यू रेडी टू लूज? नो, व्हाई? वी आर गोइंग टू विन। Why? तुम लोग को क्या लगता है? You guys be ready to do it. पाजी, इनको बता दो वो कौन सी जगह है जहां पर काम सच्चाई से पहले आता है। अंडमान निकोबार। डिक्शनरी है। मुझे लगा कोई जगह का नाम बोलो। तो देखे कि जैसे कि शिवांगी जी कुछ बोल ही नहीं रही है क्योंकि बहुत टेंस्ड है, ये हारने वाली है। अब शिवांगी जी ही बोली। हेलो हेलो, नहीं हारेंगे हम। ओके, तो पहले लड़कियों को बोलो। लड़कियों, लेडीज चलो। पहले कौन करने वाला है? Okay, ओके, I'll remove the sound. या नो व्हाई Remove. नो I guess. You guess. Okay, cool. पाजी चुपचाप। हमें तो बता दो। 30 सेकंड है इनके पास सिर्फ। अरे यार पर ये पूरा कैसे गेस कर पाएगी ये ऐसी चीज? बोलो ना, ये तुम्हारा टैलेंट, फिर तुम अब आपके टैलेंट। हाथ में ये आई है, हमारी क्या गलती? ओके। रेडी? Okay. 30 सेकंड स्टार्ट्स नाउ। Cat. Boxing. Fighting. 5. 14, 13. Cat fighting. एक पॉइंट ले गई है पाजी, हम जीत जाएंगे। अरे अभी तो शुरुआत है, गेस्ट को जिता भी देंगे तो Understood. इट्स इजी। अगर ये जीत भी गए बोल देंगे गेस्ट आया था जिता दे। तुम लोगों को पनिशमेंट गैस देगा। हाँ, चलो ठीक है। हाँ नहीं, मैं एक बार देख लेता हूँ। एक तो हमें जो दिखा, हमें दिखा। अब वो तो एक तो जो मिला है ना अंग्रेज को समझ में नहीं आएगा। मतलब पहला राउंड हम हार गए, अरे यार। बट डोंट लूज द होप। या विद यू आई ऑलवेज लूज। Okay, ready, steady, go. फ्लश। बढ़िया, अच्छा कर रहा है। बबल्स। 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. No. You can check the flashback. ठीक है, we are not so good. यार मुझे विश्वास नहीं हुआ, मैंने बता दिया। वो क्या प्रेशर इतना वो भी आ गया इंग्लिश था का कुछ पूरा। सेकंड में, वो मजाक बहुत उड़ेगा इंग्लिश का। जी करेंगी शिवांगी जी, हम तो जान ले। आज आपकी एक्टिंग का जो ये तजुर्बा हमने देखना है। ऑडिशन। Okay, come on, शिवांगी। अरे यार बिल्कुल सही मिला। इससे बुरा हमारे गेस्ट को मिल नहीं सकता था। 3 आपका 30 सेकंड Two चलते words. अब Two words. Stomach. आवाज निकालिए, साउंड First word इफेक्ट is है। First word is stomach. नहीं, अब आवाज निकालो। आवाज। अरे आवाज निकालो, चीटिंग होगी। हाँ, आवाज निकालो। Crying. Whining. Stomach. आवाजें निकालो, साउंड इफेक्ट है। You and I कट्टी. What? आवाजें अरे निकालो। आवाज निकालो। अरे हाँ, बड़ी इजी है। 5 चलो 2 आवाज। टाइमर में फालतू में टाइम अप हो गया। वहाँ चल रहा है 30 अरे सेकंड चल क्या? रहा है।
अरे यार साउंड इफेक्ट हाँ ये बर्फ आई कैन गेस दिस रेडी आओ उसको घर भी जाना है प्रेशर दिस इज सिंपल हेलीकॉप्टर ओके यार ये लड़कों को ना बड़े इजी चीज नहीं अब जो हाथ में आ रहा है बोलो ना भी खुदी को बोल रहा है 3 2 1 गो हेलीकॉप्टर या हाँ तो हम क्या करें? अब जो तुम आ रहा लोग को हमें पनिशमेंट देनी है इसलिए तुम लोग चीटिंग कर नो कोई चीज नहीं है आप भी इजी निकालो गाइस लेवल 1 में रीना 1 पॉइंट से आगे लेवल 2 में देखते हैं क्या कर लेती है ये अजी एक हो गया मतलब लेवल 1 जीत गए बस हो। यार ये तो इजी है हो जाएगा ओके easy है। रेडी रेडी सेकंड वन कोई मिल गया का जादू आ रहा है हॉर्न हॉर्न बड़ा लाल में बड़ा हॉर्न है टाइम से ध्यान देना बड़ा You're honking. Bus on. कोई बात नहीं तीसरे में मजा आएगा। यार तो दिख पाजी गया जीत गए पाजी देखो आइस पर मैंने- अल्लाह के बंदे हंस दे अल्लाह के बंदे हमारी किस्मत है कि शायद सिंपल आ रहे हैं हमारी डिमांड है कि हम तुम्हें एक क्यों? चीज बता के देंगे क्यों यार नहीं दिस है? इज नॉट यार, फेयर ये तुम लोग cheating तो है। सब वो छोटे हमारी छोटे गलती नहीं तो आप भी निकालो छोटे छोटे नहीं ठीक है बात तो तुम लोग क्या देख के निकाल रहे हो छोटे छोटे? हाथ देख लो आप यू डालते जो आता निकाल तो कैसे? अरे आप लोग मेरा चैलेंज है मैं 5 सेकंड में शुरू करवा दूं 3 2 1 स्लैप आप पनिशमेंट हाँ, आप मुझे दे दीजिए आप मुझे। दे दीजिए यार ये गलत बात है यार ये कैसे कर रहे हैं ये लोग मार खाने चाहिए नो नो यार क्या कहते हैं उसे? 30 सेकंड्स 20 सेकंड शुरू होते हैं तब आवाज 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 निकालिए हाँ, आवाज सही आवाज बात नहीं है Sound effects है। It's a TV, okay. आवाज निकाल हम दिमाग का तड़का हमें अरे यार ये क्या दमसरा नहीं अरे साउंड इफेक्ट sound है effect। साउंड इफेक्ट चैलेंज साउंड इफेक्ट है अरे यार हाँ निकली बात ऐसे ही तो आवाज ही निकाल इट्स अ बिग थिंग इट्स अ कबर्ड इट्स अ आवाज निकालो। इज इट अ Time up, कबर्ड time up बोल दिया अगले ने। व्हाट इज इट क्लोजेट टाइम अप हो चुका है वो कबर्ड क्लोजेट डोर शट डोर स्लैम बोल लो डोर पुल डोर अरे आवाज निकालो। डोर शट वो भी देख रहे हैं डोर क्लोज और फिर पता है आई थिंक डोर क्लोज ठीक है डोर क्लोज डोर क्लोज ठीक है बट द प्रॉब्लम इज आपने ले डोर लिया क्लोज साउंड आपने टाइम इतना ले लिया है कि फैमिली भी बेचारी बैठे हुए देख ली कि ये नहीं दोनों इतना कौन कोई है। टाइम नहीं लिया हमें इतना शादी हाँ, 1 मिनट हो गया। आते तो मैं क्या करूं उनको भी पता है नीचे क्लॉक चल रही है हर चैलेंज के बाद ये आप लोगों ने गेस किया लेकिन आपने बहुत ज्यादा टाइम लिया सो वी आर सॉरी उधर देख उधर आ, क्या चलो, यार, ये अब क्या आ कुछ गया? पाजी अब तो कुछ आया यस वेरी गुड प्लीज नेक्स्ट टाइम तू ही निकाल ऑस्ट्रिच बापू बापू नहीं, नहीं। बापू बेबी बच्चा बेबी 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 बापू बेबी पापा बेबी एंड बेबी क्राइंग सेइंग 10 पापा बेबी सेइंग पापा 8 बेबी टेलिंग पापा 7 बेबी सेइंग पापा बेबी स्पीकिंग पापा क्या जीते हैं नो अब फिर चेक 2 सेकंड पहले उन्होंने बोल दिया ट्राइंग बेबी ट्राइंग पापा हो गया ये कैसे ये बता कैसा लिखा बेबी ट्राइंग पापा यार चीटिंग चल रही कोई है चीटिंग कुछ नहीं तो। चल रही यू कैन चेक अभी कहाँ जीते लेवल 2 भी जीत दो गए हमें और मजे करने हैं। लेवल 3 हम आपको ऐसे ही जिता देंगे लेकिन आप नहीं नहीं लेवल 3 में आपको डबल पॉइंट मिल जाएंगे अगर आप जीत गए ये बस हो गया खत्म इतने ही थे हाँ अरे और खेलना है लेवल 3 बाकी है हाँ? जानिए आप वहां देखिए कैट फाइटिंग हमने नहीं आप cat- क्या- आपको बेसिकली जैसे कैट फाइटिंग और दूसरा अगर 2 गैस कर जाओगे तो आपका 1 पॉइंट बनता है से फास्ट Action. ओके टाइम स्टार्ट्स नाउ टक टक कड़क टाइम पे ध्यान दीजिएगा अनार टक दरवाजा खुला टक ओ कुकर की सीटी उठ रही है Time. कुकर प्रेशर उन्हें खुद यकीन नहीं हो रहा पाजी रेडी पाजी गैस कर जाओगे अरे सी डबल पॉइंट है ना डबल पॉइंट हमें भी डबल मिलेगा याद रखना रेडी तो 3 2 तुम्हारा माइनस होंगे नहीं बोला ये मतलब बॉय को जिताना ही नहीं है बाइक रेसिंग कार रेसिंग यार मस्त खेली हैं तो हमारी क्या गलती है हमारी क्या गलती है
गला गया मेरा। तो डबल पॉइंट पे हम फिर आ गए। हाँ ये आप हार गए तो आप हार गए। और ये जीत गए तो जीत गए। आप इधर देखो, नहीं ऐसे कैसे जीत गए, हमने जो जीते वो हम हारे। जीत गए। आप इधर, तुम इधर। अभी शुरू शिवानी, डोंट चीट। अरे यार ये चीट इजी। 30 सेकंड स्टार्ट नाउ। सॉन्ग आवाज निकाल। आवाज ही निकाल दिया। शावर, हेयर वॉश, आवाज ही निकालो। ड्रॉप, स्प्रे साउंड, ब्लो ड्रायर। Also we won. नहीं, नहीं, नहीं। Won. Yeah, we won. नहीं, तुमने अगर कहा अगर 2 points हाँ हाँ अगर हमने गेस नहीं किया तो हम हार गए। Okay. ये ठीक है। You never know. ये क्या? You never know. देखो guys, cheating की हद होती है। फैमिली चीटिंग की हद देख के दिया जा रहा है। चीटिंग हो रही है जबकि 2 लेवल हम जीत चुके हैं। मेरा गला जा चुका है। तुम उधर देखो। अल्लाह। हाँ, येलो क्या होता है? येलो चिप। कम ऑन गौरव यार। अरे यार जीत गए। यार जीत जाएंगे। Okay. जीत गए। टाइम स्टार्ट नाउ। बोतल खोली। बोतल ओपन। विनर यार इतनी बुरी तरह कौन हारता है यार? इतनी बुरी तरह। गर्ल्स हार चुकी हैं और गर्ल्स को जो पनिशमेंट मिल रही है वो बड़ी सिंपल सी है। पनिशमेंट ये है कि गर्ल्स यानी कि इन दोनों को अपने आपसी सहमति के साथ अपने इंस्टाग्राम पे लाइव जाना है अभी। और वो मो जाए। हाँ मो जाए। वो लाइव जाएंगे और लाइव जाने के बाद वो चीजें बोलेंगे जो हम पीछे से लिख लिख के इनको दिखाते रहेंगे। आप लोगों ने डेफिनेटली, क्योंकि आप जब ये वीडियो, यार तुम पता नहीं क्या भी लिखते हो। तभी मजा आएगा। हेलो ये क्या बात हुई? जो लोग इस वक्त आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, आप लोग इनका लाइव ऑलरेडी देख चुके होंगे। अब आपको क्लियर होगा कि वो क्यों हुआ था। अपनी जिंदगी से परेशान हूँ। Going for holidays For 1 year. for 1 year. Going for holidays for 1 year. Oh my. One entire year. Upset. My stomach is upset. Okay. 1, 2, 3. Having gas problem. Gas problem. Please unfollow him. Bye. Bye. तो गाइस ये था हमारा आज का चैलेंज। इसका नाम था साउंड Sound इफेक्ट effect challenge. और इसमें हारी हमारी गर्ल्स। यानी कि एक गेस्ट भी उसमें इंक्लूडेड है। मेरी आवाज गायब हो रही है बीच में। But I want to say कि हमें ये चैलेंज करने में बड़ा मजा आया। बाकी तुम बताओ तुम्हें कितना मजा आया? बिल्कुल बहुत ज्यादा मजा आया और जो पनिशमेंट थी इसमें तो कितना मजा आया। बहुत मजा आया। किसी पनिशमेंट में मुझे इतना मजा नहीं आया। पाजी, लेकिन मैं मिस कर रहा हूँ इस वक्त। हमको भी लाइव इन देखना चाहिए था यार। क्या क्या कैसा लग रहा होगा, लोग क्या कमेंट कर रहे होंगे। आपको देखने को मिलेगा? हाँ, हम वीडियो में देखेंगे। हाँ, अच्छा अब ये रहा सब्सक्राइब का बटन। दबा दो। अब बोलो प्लीज फॉलो, अब बोला प्लीज फॉलो, प्लीज सब्सक्राइब, प्लीज सब्सक्राइब, प्लीज शेयर, प्लीज शेयर, प्लीज लाइक प्लीज लाइक एंड ज्वाइन ज्वाइन बटन दबाओ, ज्वाइन बटन दबाओ, मर्चेंडाइज जो खरीदो। बेल है वो भी दबाओ, जो बेल है वो भी दबाओ और फिर मर्चेंडाइज खरीदो, बोल दो। जस्ट सेड लाइक दैट ना, मर्चेंडाइज करिए। मर्चेंडाइज और गाइस जॉइन बटन दबाना अभी ना खुश हो भूलिएगा। गया। आपको ब्लूपर्स और बिहाइंड द सीन्स की फुटेज वेडनेसडे को देखने को मिल जाएगी। और जिन्होंने जॉइन बटन नहीं दबाया टेंशन मत लो, आपको अगले वेडनेसडे देखने को मिल जाएगी। सो थैंक यू सो मच अरे, शिवांगी record फॉर कर कमिंग। I had great time. थैंक यू I love you always. जाने से पहले 3, 2, 1 go. Read more love vlogs। ओके जनाब, तो पहले बात कर ली जाए साउंड इफेक्ट की। तो जनाब लड़कों ने जो कमाल किया ना, कमाल ही काट देता जी। तो दर्द हो रही है, अब मैंने जोर से मार लिया यार, मैंने मार लिया। ओके जनाब, बात करते हैं। तो जनाब जारी बात है, ऋषि और गौरव को कौन हरा सकता है यार? कौन हरा सकता है? कोई भी नहीं, भले वो शिवानगी हो, भले वो मोहिना हो यार, कोई भी आ जाए नहीं हरा सकते। लेकिन अच्छे थे। सबसे आला साउंड इफेक्ट मुझे बोतल वाला लगा और बबल पॉप वाला वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। शिवानगी बोल नहीं रही थी, लेकिन फिर भी मुझे अच्छी लगी यार, प्यारी है बंदी।
देखो गौर से देखा नहीं, इसलिए मुझे पता नहीं प्यारी है कि नहीं, लेकिन ओके है, ठीक है जनाब। मोहिना के मुकाबला कोई नहीं कर सकती, लेकिन अच्छी वीडियो थी, मज़े वाली थी, एंजॉय किया यार। इतनी लंबी वीडियोस होती है ना, कई बार तो मुझे पानी की तलब होना शुरू हो जाती है, लेकिन अच्छी वीडियो थी यार। ये पुरानी वीडियोस हैं, लेकिन मुझे मज़ा आता है। देखिए एक बात बोलूँ, मैं आज भी मोहिना और गौरव को बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ, ये तीनों को, रिमोरव को बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ और बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ। उन्होंने भी कहा कि जाके ज्वाइन बटन को क्लिक करो यार, जाओ ज्वाइन बटन को क्लिक करो, सब्सक्राइब के बाद क्या कर रहे हो। बाकी मैं मिलूंगा आपसे अपने अगली वीडियोस में। कोई भी रिक्वेस्ट है आपके नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं मुझे, ताकि मैं उसको फॉलो कर पाऊँ जल्दी से जल्दी। बाकी मिलूंगा अगली वीडियोस में, दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ गाइस, लव यू, टेक केयर। और कोई बात बुरी लगी होगी तो उसके लिए सॉरी।